दुनिया के सबसे बड़े एरोप्लेन जो हजारों टन का वजन लेकर उड़ान भरते हैं। नंबर 3 एयरबस A380। दोस्तों यह इस दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हवाई जहाज है और इस जहाज में एक बार में 555 लोग बैठ सकते हैं, जो एक बार में 530 टन वजन लेकर उड़ान भर सकता है। नंबर 2 लॉकहीड C5A गैलेक्सी। दोस्तों यह 28 पहियों वाला प्लेन 75 मीटर लंबा है और 1,72,400 किलोग्राम वजन के साथ दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हवाई जहाज है, जो US एयरफोर्स के पास मौजूद है। तीसरे और सबसे ताकतवर प्लेन को देखने से पहले इंडिया वाले इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दे। नंबर 1 एंटोनोव 225 मारिया। दोस्तों 84 मीटर लंबा 2,85,000 किलोग्राम वजन वाले इस कार्गो प्लेन को दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज माना जाता है। ये प्लेन एक बार में 640 टन वजन लेकर उड़ सकता है, जो इस लिस्ट का सबसे ताकतवर प्लेन है।